gas pedal, pump fast. Flying faster than a 5-0. हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू द चैनल। एंड आज मैं आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाने वाला हूँ सिमटेक का जो हैज़ार्ड लाइट का मॉड्यूल आता है, वो मैंने मंगवाया था। तो मैंने ऑफिशियल वेबसाइट से मंगवाया था, तो आज इसकी डिलीवरी फाइनली आ चुकी है। और आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि वो इसके अंदर क्या क्या आता है, क्या चीज़ आती है। ओके, सो फर्स्ट मैं आपको बॉक्स दिखाता हूँ। सो काफ़ी अच्छी पैकिंग है वैसे तो। ये सिमटेक का जो वेबसाइट है वो है, और इसकी MRP है 1899, लेकिन जो क्रिसमस ऑफ़र आता है मैंने उस पर मंगाया था, तो वो मुझे एग्जैक्टली कॉस्ट हुई थी मेरी 1149 की। ओके, सो अब हम लोग बॉक्स खोल के देखेंगे कि इसके अंदर क्या है। तो पैकिंग काफ़ी अच्छी है, देख सकते हैं आप। और इसके अंदर जो पहली चीज़ है वो है वारंटी कार्ड। वारंटी कार्ड के बाद ये मे बी स्टिकर हो सकता है। सिमटेक का स्टिकर है ये। और फिर ये जो मेन मॉड्यूल है। और हाँ, मैं आपको बताना भूल गया था, ये जो मैंने मंगवाई है प्रोडक्ट, ये मेरी पल्सर RS 200 के लिए मंगवाई है। तो ये इसकी उसमें ये फिट होगा। ओके, तो ये एडेप्टर है मेन। ये हमारे जो कपलर आता है, जो आगे पल्सर जिसके पास RS 200 होगी उसको पता होगा कि प्रोजेक्टर के पीछे जो हमारे जो पॉइंट आता है, ये इसमें ये फिट होगा। इसकी सबसे अच्छी बात यही है कि इसमें आपकी बाइक की वारंटी आपकी कुछ कट नहीं होगी, क्योंकि इसमें कोई भी इसका वायर कटिंग इसमें ज़रूरत पड़ती नहीं है वैसे तो। और ये जो स्विचेस है, ये ऑन ऑफ का स्विच है। काफ़ी अच्छी है प्रोडक्ट। और हाँ, ये मैंने ऑफिशियल वेबसाइट से मंगवाई थी। तो मैं सबको यही कहूँगा कि अगर आपको ये सिमटेक का कुछ प्रोडक्ट मंगवाना है तो आप उसके ऑफिशियल वेबसाइट से ही मंगवाइए। ओके, सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप एक लाइक ज़रूर दे देना। और अगर कुछ कमी लगी है तो मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और हाँ, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। और अभी मैं न्यू हूँ, सब अगर कुछ गलतियाँ होगी तो प्लीज़ अगर उसे इग्नोर करना, और या फिर मुझे बताना कमेंट में कि क्या गलती रह गई, क्या खामी है। और हाँ, एक चीज़ और कि इसकी अनबॉक्सिंग की जो वीडियो है वो मैंने दिखाई, लेकिन फिटिंग की वीडियो मैं आपको अभी अगली वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप इसे घर पे कैसे फिटिंग कर सकते हैं।